Narayan. In this video, I have taken up a story from Valmiki Ramayana. The story is of Rishi Rishyashringa, who is the son of Rishi Vibhandaka, who is again the son of Rishi Kashyap. The story is very critical because Rishyashringi plays an important role in bringing delight to King Dashrath. King Dashrath secures the boon of 4 jewels among men as his sons, Sri Rama and his 3 brothers, only with the help of Rishyashringi. So he is a very important character in Valmiki Ramayana. The story has 2 important messages. Number one is the biology of man and woman. It says that however a man or a woman tries to forsake their own biology, they won't be able to. Because if a jeev has been born as a man or a jeev has been born as a woman, manhood and womanhood will develop in them by itself automatically. This is the ordained duty of both of them. This is the ordained duty of their own biology. So a man must do justice to his own biology, and so must a woman. If they do otherwise, they will fall down to hell. This is the Sanatan principle of our scriptures. And the biology will trump all the efforts of our mind and our understanding. If we try to forsake our biology, biology will hit hard on us. So we have to respect the biology and perform our duties within the boundaries of that biology and within the boundaries of the Dharma Shastras. The second message is the power of the senses. Now the senses are so powerful that it can trump even the austerest of penance of a rishi. Now imagine a rishi who is meditating on Brahma for 500 years, for 1,000 years, and he opens his eyes and he suddenly sees a celestial nymph, an apsara, and lust is aroused in him. So, in that very moment, he is being defeated by his senses. So, this is his defeat. So, in one moment, 1,000 years of penance is destroyed. So, I mean, if a rishi of austere penance is being defeated by a beautiful woman, a celestial nymph, what do we say about the man of today? It's very, so in that terms, it's a very crucial story to understand and to take instructions from. ये जो कथा मैंने ली है वो मैंने वाल्मीकि रामायण से ली है. बहुत सुंदर कथा है, बहुत ही उत्कृष्ट उसका उपदेश है, संदेश है. ये ऋषि ऋष्यशृंग की कथा है जो ऋषि विबंधक के पुत्र है और वह ऋषि काश्यप के पुत्र है. ऋषि ऋष्यशृंग बहुत महत्वपूर्ण है वाल्मीकि रामायण में, क्योंकि उन्हीं के माध्यम से दशरथ राजा को 4 पुत्र रत्न प्राप्त होते हैं, श्री राम और उनके 3 भाई. और इस माध्यम से देखा जाए तो ऋष्यशृंग बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं रामायण में. इस कथा के 2 मुख्य उपदेश है. पहला तो वह है जो हमारी प्रकृति है, पुरुष और स्त्री, इन दोनों की भिन्न भिन्न प्रकृति है. योनि एक ही है मनुष्य, मगर 2 अलग अलग भेद है पुरुष और स्त्री के. तो पुरुष, अगर एक जीव पुरुष के रूप में जन्म लेता है तो उसके अंदर पुरुषत्व ही फलित होगा. अगर कोई जीव स्त्री के रूप में जन्म लेता है तो उसके अंदर स्त्रीत्व ही फलित होगा. अगर ये दोनों एक दूसरे का तिरस्कार करके दूसरे के प्रकृति में टांग अड़ाए, या अगर एक कोई स्त्री पुरुष के प्रकृति अपनाने का प्रयास करे और वही प्रयास पुरुष स्त्री की प्रकृति अपनाने का करे, तो दोनों ही नरक में ही जाएंगे और दुख में ही पड़े रहेंगे पूरा जीवन. बिकॉज वो अपनी प्रकृति को ही नकार रहे हैं. प्रकृति का तिरस्कार करना माने माता पार्वती का ही तिरस्कार करना है, क्योंकि प्रकृति इज मैटर. मैटर जो हमें मिला है उसका हमें सम्मान करना है. अगर पुरुष का जीवन मिला है तो पुरुष के जो नियम है धर्मशास्त्र में वो हमें पालन करने हैं. स्त्री के जो धर्मशास्त्र में नियम है वो स्त्री को पालन करने हैं. अगर वो सिद्धांतों पर टके रहे दोनों ही, तो उन दोनों का कल्याण निश्चित है. और ये एक बात हमें याद रखनी चाहिए कि पहले आती है प्रकृति. पहले पुरुष एक जन्म लेता है, तभी पुत्र अगर होता है तो हम उसको पुत्र कहते हैं, पुरुष होता है. फिर पहले पुत्र आता है, फिर बड़ा होके जब वो विवाह करता है तभी वह पति बनता है. जब भी वह पिता बनता है तभी वह
पिता कहलाया जाता है, उसकी संतान होती है, वैसे ही स्त्री एक छोटी किशोरी हो जाती है, फिर विवाह करती है तो फिर उसको पत्नी का सम्मान मिलता है, एक पदवी मिलती है, और फिर अगर वो संतान उत्पन्न करती है तो उसको माता कहते हैं। तो पदवी हमारी बाद में आती है, पहले हमारा जो जो जेंडर है, प्रकृति है हमारी, वह निर्धारित होती है, तो उसको हमें पहले न्याय देना है। और हमारे धर्मशास्त्र इतने प्रैक्टिकल है कि इन दोनों को ध्यान में रखते हुए, ये प्रकृति को ध्यान में रखते हुए ही लिखे गए हैं। पुरुष अगर जन्म लेता है तो पुरुष के नियम लिखे गए हैं, तो दोनों को दोनों को एक साथ सामंजस्य साध के अगर दोनों जिए तो दोनों का कल्याण हो, परिवार का कल्याण हो, कुटुंब का कल्याण हो, और अंत में समाज का ही कल्याण हो, सभी का कल्याण हो। तो ऐसे ही हमारे धर्मशास्त्र लिखे गए हैं, बहुत सुंदर रीत से लिखे गए हैं। दूसरा उपदेश है जो इंद्रियों का है। इंद्रिय बहुत ही शक्तिशाली होती है। वह कोई भी अगर महान ऋषि भी हो, अगर वह आप कहे कि 500 वर्ष 10,000 वर्ष अगर तप करता है और फिर पहली बार स्त्री को देखता है, सुंदर अप्सरा को देखता है और उसमें काम उत्पन्न होता है, तो वहीं वह इंद्रियों के सामने घुटना टेक देता है, काम के सामने। तो इंद्रियां इतनी शक्तिशाली है, पावरफुल है कि सालों के तप को भी मिटा सकती है। तो बहुत ही ध्यान रख के ये सब धर्मशास्त्र लिखे गए हैं और इनके पालन से हमारा ही उद्धार है। तो एक कथा ऐसी है कि ऋषि के राजा रोमपाद अंग प्रदेश के राजा है, और उनसे एक भूल हो जाती है, उनसे एक ब्राह्मण का अपमान हो जाता है, और उसके कारण उसके राज्य में कोई भी ब्राह्मण यज्ञ करने के लिए राजी नहीं होता है। तो ऐसा होता है कि यज्ञ ही बंद हो जाता है। यज्ञ बंद हो जाते हैं तो वर्षा बंद हो जाती है, क्योंकि यज्ञ से ही वर्षा होती है, और इंद्रदेव वर्षा ही रोक देते हैं, और अकाल पड़ जाता है, अन्न नहीं उगता है, फल नहीं उगता है, भूमि भी जल को तरसती है। तो ऐसे दिन देखने पड़े हैं, और राजा को फिर कुलगुरु से परामर्श मिलता है, मंत्रियों से परामर्श मिलता है, फिर उनको पता चलता है कि भाई ये मेरी भूल हुई है, इसी का ये विधान है कि ऐसा हुआ है कि भाई वर्षा नहीं आई है। तो वो फिर वो उनसे पूछते हैं कि अभी क्या किया जाए, इसका क्या सॉल्यूशन है, इसका कुछ बताइए। तो कुलगुरु ने उनको कहा कि ये मैंने पौराणिक कथाओं से सुना था, ये सनत कुमारों से जो कथा आती है उनसे मैंने सुना था कि ये सब होने वाला था, ये मुझे पता ही था, और ये रोका भी नहीं जा सकता था, ऐसा था। क्योंकि आपने तो अपमान कर ही दिया, तो आपको जो फल भोगना था वो अपने भोगना पड़ा। और अभी जो उसका हमको सॉल्यूशन निकालना है वो ये है कि एक ऋष्यशृंगी नाम के महान ऋषि है, जो अपने पिता विबंधक के साथ में रहते हैं। इतने महान है कि वह वेदज्ञ है, ब्रह्म तेज से युक्त है, और उन्होंने कभी स्त्री का स्पर्श तो दूर की बात है, स्त्री को देखा भी नहीं है। तो ऐसे तपस्वी है, अगर उनको कोई भी कारणवश हम यहाँ लाते हैं, उनके चरण यहाँ पर स्पर्श कराते हैं हमारी भूमि पर, तो वर्षा अपने आप आ जाएगी। तो ये एक माध्यम है। तो राजा मान जाते हैं, और फिर युक्ति बनती है, योजना बनती है कि भाई मंत्रियों को कहा जाता है कि भाई आप जाइए और उनको लेके आइए। मंत्री डरते हैं, क्योंकि विबंधक ऋषि बहुत ही क्रोधी हैं, अगर वो शाप दे देंगे तो फिर हमारा जो जीवन ही नष्ट हो जाएगा। तो और एक युक्ति बनती है कि गणिकाओं को वहाँ पर लाया जाता है, और सुंदर सुंदर गणिका स्त्री, कोटिजन्स जिसे कहते हैं, उनको लाया जाता है, और फिर उनको समझाया जाता है, और फिर वह जाती है उनको लाने के लिए। और जहाँ पर ऋषि का आश्रम होता है, ऋषिशृंगी का, उससे दूर ही अपना अपनी कुटिया बनाती है, वो अलग अलग भोजन लेके जाती है, व्यंजन लेके जाती है, और वहाँ पर सब तैयारी करके जाती है। और फिर प्रारब्ध के माध्यम से विबंधक ऋषि को 2-3 दिन बाहर जाना पड़ता है, और ये देवताओं की योजना भी माना जाना चाहिए। यहाँ पर प्रारब्ध भी है और देवताओं की योजना भी है, क्योंकि अंतिम जो पड़ाव सबको चाहिए वो है रावण की मृत्यु, तो अधर्म का नाश और धर्म की स्थापना। तो वहां पर लेके जाने के लिए ये सब स्टेप्स है। तो ये प्रारब्ध के वश विबंधक विबंधक ऋषि को बाहर जाना पड़ा, और 2-3 दिन के लिए। और गणिकाएं सब फिर ऋष्यशृंगी को मिलने जाती है, फिर वहां पर
ऋषिशृंगी पहली बार स्त्रियों को देखते हैं और स्तब्ध हो जाते हैं कि भाई ये कौन आया है। मगर अतिथि है तो उनका सत्कार करते हैं, उनको जल देते हैं, फल देते हैं, स्वागत करते हैं और फिर उनको पूछते हैं कि भाई आप कौन हैं। उनको अपना परिचय देते हैं कि मैं अपने पिता के साथ यहाँ पर रहता हूँ, तप करता हूँ, आपको पहले देखा नहीं है, आप बताइए आपका परिचय क्या है। और फिर गणिकाएँ कहते हैं कि हम भी यहाँ पर तप करने आए हैं, आप भी हमारे आश्रम चलिए। तो ऋषिशृंगी को अपने आश्रम लेके जाते हैं, दूर ही उनकी कुटिया होती है। तो वहाँ पर जाकर फिर वह भिन्न-भिन्न सुंदर व्यंजन पका के उनको खिलाते हैं और बहुत ही मीठे-मीठे व्यंजन होते हैं और वो सब ऋषिशृंगी खाते हैं। और वो तो फल समझ के ही खाते हैं क्योंकि उन्होंने कभी खाया ही नहीं है ऐसा। और वो खाने के बाद फिर उनको बहुत ही अग्नि उसकी प्रज्वलित हो जाती है, तेज बढ़ जाता है और फिर तृष्णा बढ़ जाती है कि बहुत ही सुंदर है, स्वाद उनको चढ़ जाता है, चस्का लग जाता है वैसे बोलते हैं। और फिर गणिकाएँ उनके साथ में खेलने लगती है, उनको स्पर्श करने लगती है धीरे-धीरे कोई भी माध्यम से। और फिर 2-3 गणिकाएँ उनको आलिंगन में लेती है, उनको कानों में मीठी-मीठी वाणी से कुछ बातें करती है। और ऋषिशृंगी को पहली बार स्त्रियों का स्पर्श मिलता है और फिर उनको विदा कर देते हैं। अग्नि जलाकर फिर उनको विदा कर देते हैं। फिर ऋषिशृंगी अपने आश्रम जाते हैं कुटिया, रात को सोते हैं मगर नींद नहीं आती है क्योंकि काम की अग्नि जलने लगती है। और ये प्रकृति का स्वभाव है। प्रकृति को आप कितना भी रोक के रखें, ये चढ़कर बोलेगी। प्रकृति अपना काम, अपना दायित्व नहीं छोड़ेगी, वह निभा के ही रहेगी। तो विबंधक ऋषि ने ऋषिशृंगी को बचा के रखा था कि स्त्रियों से दूर ही, स्त्रियों को देखो ही नहीं। मगर एक ही बार स्पर्श हुआ और ये हालत हो गई। तो उनको नींद ही नहीं आती है और फिर काम की अग्नि, तृष्णा भोजन की जो बढ़ने लगती है। और फिर वापस सुबह उठ के फिर उनके पास जाते हैं और फिर गणिकाएँ उनको कहती है कि आप हमारे बड़े आश्रम आइए और ये तो बहुत छोटा है, वहाँ पर आपको इससे भी अधिक अच्छे-अच्छे व्यंजन, फल मिलेंगे आपको। हमारे से भी और सुंदर-सुंदर हमारे मित्र ऋषिगण हैं वहाँ पे मिलेंगे। वो उनको ऋषि ही समझते हैं तो ऋषिगण वहाँ पे मिलेंगे। फिर उनको वहाँ पर लेके जाते हैं और फिर के गंगा उनको पार करनी होती है। सो एक छोटी-सी बोट में बैठ के फिर वो पार करते हैं और जैसे ही अंग प्रदेश आने वाला होता है, वैसे ही वर्षा आने लगती है। तो ये प्रभाव ऋषि ऋषिशृंगी का होता है और जैसे ही वह अंग प्रदेश में अपने चरण रखते हैं तो वर्षा बहुत ही बढ़ जाती है और पूरे राज्य को वर्षा ढक लेती है। फिर से भूमि तृप्त हो जाती है जल को प्राप्त करके और फिर फलित होने लगती है। और फिर राजा जो है रोमपाद उनका स्वागत करते हैं। ऋषिशृंगी के चरण के समीप ही अपना शीश झुकाकर भूमि को स्पर्श करके उनका स्वागत करते हैं कि आइए महादेव, आप ऋषि, ऋषि को भी महादेव कहा करते थे। तो ऋषि आप आइए और आपका स्वागत है वहाँ पर। और फिर उनको बुलाते हैं और फिर उनसे पहले तो एक वचन लेते हैं कि हमें क्षमा करिएगा। राजा उनसे कहते हैं ऋषि को कि आपको ऐसे हमको लाना पड़ा क्योंकि आपने कभी स्त्रियों को देखा नहीं था, उनको सब समझाते हैं। और तो फिर वो कहते हैं कि हम पर कोई क्रोध ना करना, हम पर कोई श्राप श्राप ना देना हमें। और ये भी ध्यान रखना कि आपके पिता अगर क्रोधित होते हैं तो उनका भी आप ध्यान रखना। उनको उनका क्रोध आप जीत लेना और हमको शाप ना दे, बस ये आप ध्यान रखना। इतना वचन उनसे ले लेते हैं और फिर ऋष्यशृंगी कहते हैं कि नहीं, नहीं, मैं अपनी स्वीकृति से ही आया हूँ और मुझे अब सब कुछ पता चल गया है, तो आप चिंता ना कीजिए, मैं अपने पिता को भी सँभाल लूँगा। और फिर वह शांता, उनकी पुत्री, जो रोमपद की पुत्री होती है, वह उनसे मिलाते हैं क्योंकि कुलगुरु ने उनको कहा हुआ होता है कि आप अगर ऋष्यशृंगी को बुलाएँगे, वह एक ऐसे तेजस्वी पुरुष है जो आपकी पुत्री के लिए श्रेष्ठ पति है पूरे विश्व में। तो उन दोनों को मिलाते हैं, उन दोनों को भी एक-दूसरे को पसंद आते हैं दोनों और फिर दोनों का विवाह भी करवाते हैं। और विवाह के बाद दोनों वहीं रहते हैं थोड़े महीनों तक। और उसके पहले विबंधक ऋषि को भी सब कुछ पता चल जाता है योग शक्ति से और दूसरे एक मैसेंजर के माध्यम से उनको पता चल जाता है कि कैसा-कैसा हुआ है। और उनको अभी ज्ञात हो जाता है कि ये प्रारब्ध ही है और देवताओं की योजना है और योजना से आगे धर्म की स्थापना ही होनी है, तो फिर उसका वह विरोध नहीं करते हैं, उनके विवाह को वह स्वीकृति दे देते हैं। और फिर ऋष्यशृंगी वहीं रहते हैं थोड़े महीनों में
शांता और ऋषिशृंगी को एक पुत्र सुंदर प्राप्त होता है, रत्न प्राप्त होता है। फिर राजा दशरथ का आगमन होता है अयोध्या से, और रोमपाद और दशरथ राजा बहुत ही गाढ़ मित्र है। इसमें ऐसा लिखा है कि दशरथ राजा ने ही अपनी पुत्री शांता, जो बहुत पहले हुई थी, शांता को दान में दे दिया था रोमपाद राजा को, क्योंकि रोमपाद को कोई संतान नहीं थी। तो दशरथ राजा ने अपनी मित्रता निभाते हुए उनकी पुत्री ही उनको दे दी। तो इस संदर्भ से देखें तो ऋष्यशृंगी जो ऋषि है वह दशरथ राजा के जमाता हो गए। फिर दशरथ राजा आते हैं, उनको बुलाते हैं और ऋष्यशृंगी को आग्रह करके अयोध्या के ओर लेके जाते हैं। उन कहते हैं कि आपके माध्यम से ही जो अश्वमेध यज्ञ और पुत्र कामेष्टि यज्ञ मुझे करना है, तो वो आपके माध्यम से ही हमें करना है, तो आप कृपा करके आइए। और फिर वो जाते हैं, यज्ञ करते हैं, और फिर उनको 4 पुत्र रत्न प्राप्त होते हैं, जो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जो हमें प्राप्त हुए हैं। तो ये थी ऋष्यशृंगी की कथा, और इससे हमें 2 बड़ी सीख ये आपने देखा कि प्रकृति जो है वह अपना उत्तरदायित्व नहीं भूलती है। कोई भी ऋषि हो, कोई भी राजा हो, अगर कोई भी पुरुष को स्त्री से छुपा के रखे या स्त्री को पुरुष से छुपा के रखे, अगर दोनों अपने आप पहली बार सामने आ गए, दोनों का स्पर्श अगर हो गया, तो कामदेव की अग्नि जलने लगेगी। तो स्पर्श का यहाँ पर बहुत बड़ा सिद्धांत रखा गया है। ये भागवत पुराण में भी एक सिद्धांत कहा गया है कि जब कोई पुरुष और स्त्री का स्पर्श होता है, अगर यौवन में है दोनों, तो कामदेव की अग्नि जलने लगती है। और इसी कारण हमारे शास्त्र में एक सुंदर शब्द आता है जिसका नाम है मर्यादा। अभी आप देखिएगा कि एक पुरुष अपनी पत्नी को स्पर्श करता है तो अलग भाव होते हैं, अपनी माता से आशीर्वाद प्राप्त करता है, चरण स्पर्श करता है तो अलग भाव होते हैं, अपनी छोटी बहन को आशीर्वाद देता है तो अलग भाव होते हैं, अपनी पुत्री को जब वो अगर विदा करता है, गले लगाता है एक पिता अपनी पुत्री को, तो अलग भाव होते हैं। तो स्त्री तो है, सभी स्त्री है, मगर भाव अलग अलग है। मगर कथा ये कहती है कि प्रकृति बहुत ही शक्तिशाली है, उसको हमें ध्यान में रखते हुए फिर संबंध निभाने हैं, क्योंकि प्रकृति पहले है फिर संबंध आते हैं। पहले पुत्र होता है, फिर पति बनता है, फिर पिता बनता है। तो पहले तो पुरुष है, पुरुष और स्त्री, तो इसको ध्यान में रखते हुए फिर ये जो धर्मशास्त्र में विधि निषेध जो हमें कहे गए हैं उसका पालन हमें करना है। और इंद्रियों की शक्ति आपने देखा है कि ऋष्यशृंगी जैसे महान तपस्वी जिन्होंने स्त्री को देखा ही नहीं था, तो ऐसे पुरुष को भी एक स्पर्श में ही, थोड़े से स्पर्श में उनके काम की अग्नि जलने लगी, उनको नींद नहीं आई रात को। तो आप देख सकते हैं कि अगर ऐसे महान ऋषियों के तप भी भंग हो सकते हैं, क्षीण हो सकते हैं प्रकृति के माध्यम से, तो ये हमें मैसेज मिलता है। तो ये सुंदर मैसेज ये है कि अगर कोई पुरुष को प्रकृति के ऊपर उठना है, तो वह केवल और केवल प्रकृति के माध्यम से ही है। अगर आप समझे तो गृहस्थ जीवन के बाद ही वनप्रस्थ आता है और उसके बाद ही संन्यास आता है। तो गृहस्थ जीवन में स्त्री स्पर्श हम करते हैं और फिर ऊब जाते हैं, और फिर हमें वानप्रस्थ, और जब हम वन में रहते हैं गुरुओं के बीच में, ऋषियों के बीच में, तो वहां जाके हमें फिर ज्ञान आता है। और ये जो ज्ञान है, ब्रह्म ज्ञान जो है, वह प्रकृति के पर जाने का जो ज्ञान है वह हमें गुरु के माध्यम से ही प्राप्त होता है, क्योंकि गुरु के बिना ऐसा ज्ञान प्राप्त नहीं होता है। ये गुरुगम्य ज्ञान है, गुरु के चरण में बैठ के ही प्राप्त हुआ ऐसे कर सकते हैं, अगर उसके बिना हम नहीं कर सकते। ये बहुत ही सटल और सूक्ष्म ये संदेश है कि प्रकृति से हमें अगर जीतना है तो प्रकृति के माध्यम से ही हमें जीतना होगा। ये बहुत ही सटीक संदेश है। और दूसरा संदेश आपने सुना कि इंद्रियां जो है वो बहुत ही शक्तिशाली होती है, तो इसीलिए हमको धर्मशास्त्र में जो मर्यादाएं कही गई है, स्पर्श की मर्यादा है, वस्त्र की मर्यादा है, तो ये दोनों की मर्यादा का
हमें ध्यान रखना है, और ये दोनों की मर्यादा के ध्यान में रखते हुए धर्मशास्त्र में अलग अलग नियम जो स्त्री और पुरुष के कहे गए हैं वह हमें निभाने हैं। अगर आपको ऐसी कथाएं पसंद है और अगर आपको ऐसे कथा के ऐसे सूक्ष्म लेसन्स, मॉरल लेसन्स पसंद है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मगर गोवर्धन मठ नाम की एक चैनल है यूट्यूब पर, उसको आप अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि उसी एक चैनल में आपको पूरा वैदिक वांग्मय का ज्ञान मिलेगा, और वह ज्ञान थोड़ा थोड़ा भी अगर आप जीवन में आप उतारते हैं तो आपका कल्याण आरंभ हो जाएगा धीरे धीरे। शिव शंकर वेलयंकर।